चोर कौन सी गाड़ी लेके भाग रहा है, आओ देखते हैं। मुझे तो लग रहा है चोर ये वाली गाड़ी चोरी करके भाग रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले। रुक जा पुत्र, मुझे इग्नोर मत करना। आज तुम्हारे घर 3 घंटे के अंदर कुछ न कुछ खुशखबरी आने वाला है। बस तुम इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जाते जाते कमेंट में एक बार मेरा नाम लिख दे। पापड़ बन गया।